तो मैं यहाँ से एस ई ए को कैसे लिखूंगा दोस्तों, मैं पहले प्रेस करूंगा एस, देखो यहाँ पे प्रेस कर दिया, फिर ई, मतलब ये उंगली उठ के ऊपर जाएगी ऐसे ई के लिए, और फिर वापिस से ई ए बनेगा इससे दोस्तों। तो मैंने बनाया एस ई और ए ऐसे, बाकी उंगली नहीं चाहिए दोस्तों ज्यादा आपकी, स्पेस प्रेस करेंगे यहाँ से। अब दोस्तों मुझे लिखना है फी, तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, एफ किससे बनेगा, इससे, ये एफ आएगा इससे, तो मैंने एफ प्रेस कर दिया इससे। फिर मुझे ई प्रेस करना है, तो ये उंगली है ना ये वाली, ये जाएगी ऊपर ऐसे, तो ये ई और ई प्रेस कर दिया मैंने, और फिर स्पेस। ठीक है, इसके बाद में मुझे सी प्रेस करना है।